हेलो फ्रेंड्स, मैं परवीन टेक्निकल रिव्यू के एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हमारे पास है डॉक्टर ट्रस्ट होम स्पा फेस स्टीमर। ये मैंने 2 महीने पहले 1499 रुपये का अमेजन से बाई किया था। जब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। बॉक्स में हमारे को एक फेस मास्क, एक नोज मास्क, एक मेन यूनिट, एक गाइड मैनुअल और एक वाटर लेवलर कप, ये सारी चीज़ें हमारे बॉक्स में मिलती है। इसको ख़रीदने का लिंक दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप अमेजन से ले सकते हो अगर आपको अच्छा लगे हो। इसके कुछ फीचर्स हैं दोस्तों। प्योर एंड जेंटल स्टीम है, 360 डिग्री रोटेबल नोज मास्क है, पावर इंडिकेटर है, रन टाइम है 10 से 15 मिनट का। अगर 40 ml हम वाटर डालते हैं तो ऑटो पावर ऑफ है, अगर पानी जैसे ख़त्म हो जाता है तो वो बंद हो जाता है अपने आप। और नो वाटर स्प्लैशिंग है, कोई पानी के छिट्टे ही नहीं निकलते हैं इसमें। 2 लेवल सेटिंग स्विच है, लो नॉइज है और नो वाटर लीकेज है, पानी को लीकेज नहीं होता इसमें। अब मैं आपको तो ये चला के दिखाता हूँ दोस्तों कैसे यूज़ करना है इसको। ये इसका वाटर लेवलर कप है दोस्तों। इसमें 40 ml हमने पानी डाल लिया है। अब 10, 20, 30, 40 ml तक पानी हम डाल सकते हैं। ये फेस मास्क होता है दोस्तों। पहले ये लगता है फेस मास्क, 2 लॉक होते हैं इसमें, लॉक लग जाता है ऐसे। इसका स्विच हम लगा देते हैं। फेस मास्क हमने लगा दिया है। ये इसका 2 लेवल सेटिंग स्विच होता है, 1, 2 नंबर, जो इतना तेज़ कम ज़्यादा चाहिए हम कर सकते हैं। ये इसका नोज मास्क होता है, ये फेस मास्क के अंदर लगता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे स्टीम लेते हैं। ऐसे मुंह रखना होता है इसके अंदर और हम स्टीम ले सकते हैं। ये इसका नोज मास्क होता है दोस्तों। बाहर निकाल के मैंने आपको दिखा दिया है कि कैसे नोज मास्क होता है। ये फेस के लिए होता है, वार्म स्टीम होती है, वो हेल्प करती है हमारी फेस स्किन को क्लीन करने के लिए। ऐसे लेते हैं फेस स्किन के लिए। और फेस के लिए चाहिए तो हम फेस इसके अंदर ऐसे लगा के स्टीम ले सकते हैं फेस के लिए। सर्दियों के अंदर हमारी चेस्ट जाम हो जाती है दोस्तों, उसके लिए भी हम स्टीम ले सकते हैं। इसमें बहुत ही रिलीफ मिलता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं ऐसी वीडियो डालता रहता हूँ। इसका लिंक मैंने अमेजन का डाल दिया है डिस्क्रिप्शन में। अगली वीडियो में मिलते हैं जल्दी। बाय बाय दोस्तों।